अस्सलामुअलैकुम। ये मेरे पास एक मोबाइल है। इसको मैं चार्जिंग जैसे ही लगाता हूँ तो चार्जर की लाइट ऑफ हो जाती है। दोबारा लगा कर देख लेते हैं। ठीक हो गया जी। अब ये जो फॉल्ट है ना, ये तकरीबन हर मोबाइल में आ सकता है। तो इसका हल क्या है? चार्जिंग जैक पहले देख लेना कि टूटा तो नहीं हुआ। ये जैक बिल्कुल ठीक है, लेकिन इसमें कार्बन बहुत है। कार्बन मैंने कुछ साफ़ किया है, ये इस चार्जिंग जैक में से निकला है और मैं ये दोबारा चार्जिंग पर लगा रहा हूँ। देखते हैं कि मसला हल हुआ है कि नहीं। ये चार्जिंग स्टार्ट कर गया, मैंने साथ ही मोबाइल को ऑन कर दिया है। जैसे ही चार्जिंग जैक को मैंने हल्का सा हिलाया तो चार्जर फिर बंद हो गया है। दोबारा लगा कर देख लेते हैं। जी बिल्कुल, जैसे ही हिलाता हूँ तो वो बंद हो जाता है। बहुत पेचीदा मसला है, लेकिन परेशान नहीं होना। वीडियो को आखिर तक देखना। ये फॉल्ट हर मोबाइल में आ सकता है। चार्जिंग जैक की कंडीशन आप देख रहे हैं। इसका जो पॉजिटिव पॉइंट है, एक तो उसमें बहुत डबलिंग है, बहुत मोटा पॉइंट है, और चार्जिंग जैक में कार्बन भी बहुत है। इस पॉइंट पर राब्ता देखते हैं कि राब्ता क्या शो हो रहा है। इस पर तकरीबन 70% पॉजिटिव लाइन इसकी शो हो रही है और मीटर मुकम्मल जो है वो 90% मूव हो रहा है। तो करना क्या है इस सूरत में? सबसे पहले चार्जिंग जैक को हमने उतार देना है। पॉइंट्स को अच्छी तरह साफ कर लेना है। पॉइंट्स में डबलिंग नहीं होनी चाहिए। दोबारा उसी पॉइंट पर राब्ता चेक करना है और अब ये कम शो हो रहा है। चार्जिंग जैक लगाने से पहले दो चीज़ों का ख्याल करना है। एक तो चार्जिंग जैक ओरिजिनल होना चाहिए और दूसरा चार्जिंग जैक के पॉइंट्स को रेगमाल से इस तरह ये मैं रगड़ दे रहा हूँ। इस तरह रगड़ देने से पॉइंट्स बहुत वाज़ेह हो जाते हैं और चार्जिंग जैक बहुत अच्छा रिसोल्ड होता है। इस तरह आपने भी रगड़ ज़रूर दे लेनी है पॉइंट्स को। चार्जिंग जैक लगाते हुए बहुत एहतियात करनी है कि पॉइंट्स में डबलिंग ना हो। अब केबल लगाकर पॉइंट्स पर वैल्यू चेक कर लेते हैं। 90% आपस में है और ये नेगेटिव लाइन है, ये 90 ठीक हो गया और ये पॉजिटिव 70%। आपका वक्त मैं बिल्कुल बर्बाद नहीं करूँगा, लिहाजा मैं जल्दी जल्दी इसकी फ़िटिंग कर लूँ ताकि आपका टाइम बर्बाद ना हो। और चार्जिंग चेक कर लेते हैं। क्योंकि फिटिंग नहीं है ना, इसलिए थोड़ा सा दबाव देना पड़ा है चार्जिंग जैक के ऊपर। देखिए अब इसका जो चार्जर है ना वो बंद नहीं हुआ। अब मैं आपको बताता हूँ ये फॉल्ट था किस चीज़ का। चार्जिंग जैक में जब कार्बन हो जाती है ना, तो जो इसका पॉजिटिव पॉइंट होता है वो किसी और पॉइंट के साथ अटैच होना शुरू हो जाता है, जिसकी वजह से चार्जर बंद हो जाता है। लिहाजा चार्जिंग जैक को तब्दील कर देना है।